बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे माड़ी आसुची बात्या एपटे डराइला पवन सह प्रबल वर्षा होली भिजिब सारा ओडिशा होली बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल बेगर पवन बहिब एवं प्रबल वर्षा हेब एने सूचना देछि भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी सतर्क सूचना जारी कला आईएमडी तेबे जानिबा केउ सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतो तेबे उत्तर पश्चिम भारतर अधिकांश राज्य में प्रबल गरम होगा जाउछि मार्च मास आरंभ अनेक राज्यर लोक मैंने गरम अनुभूत करेंगे यह समय अरुणाचल प्रदेश आसाम मेघालय केरल पश्चिमबंग सिक्किम और जम्मू काश्मीर समेत 7टी राज्य में वर्षा हेब आईएमडी अनुଯାयी यह समय मध्य घंटा प्रति 20 ରୁ 25 किलोमीटर बेगर पवन बहिब पाणीपाग विभाग द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट अनुଯାयी यह सप्ताह उत्तर पश्चिम भारतर अनेक स्थान में सर्वाधिक तापमात्रा सर्वाधिक भाव ठारू 3 ରୁ 5 डिग्री सेल्सियस अधिक रही आशा कर दुईटी दुर्बल पश्चिम विशृंखलार प्रभाव जो मार्च 3 ରୁ 4 ରେ पश्चिम हिमाचल अंचल में हालुका वर्षा और तुषारपात होवार संभावना रही है तेज आज आसंता काली मध्य दिल्ली आकाश सफा यार अर्थ हो होली समय लोक मैंने ठंडा अनुभूत करेंगे ना फेब्रुआरी 28 रे दिल्ली में सर्वाधिक तापमात्रा 30 ରୁ 32 डिग्री रही आशा कर समय दिल्ली एनसीआर रे दिन में घंटा प्रति 15 ରୁ 25 किलोमीटर बेगर उत्तर पश्चिम पवन बहीपे उत्तर प्रदेश में गरम वृद्धि पाई प्रचंड सूर्यकिरण जो दिन गरम पूर्व प्रबल होउछे किंतु लोक मैंने एवं राति गरम अनुभूत करुँच आईएमडी अनुଯାयी राज्यर सर्वाधिक तापमात्रा स्वाभाविक 3 ରୁ 5 डिग्री अधिक रही आशा कर तथापि आगामी 24 घंटा मध्य कौन गुरुत्वपूर्ण परिवर्तन होना तथापि 24 घंटा पर तापमात्रा वृद्धि हो पारे एवं होली समय लोक मैंने गरम अनुभूत करेंगे आईएमडी अनुଯାयी आसंता काली बिहार में पाग संपूर्ण स्वच्छ रही आशा कर पाणीपाग विभाग वज्रपात किंबा वर्षा कौन सतर्कता सूचना जारी करना आसंता काली बिहार में सर्वनिम्न तापमात्रा 14 डिग्री सेल्सियस और सर्वाधिक तापमात्रा 31 डिग्री सेल्सियस रही आशा करपटे माड़ी आसूची घूर्णिझड़ होरासियो सारा देश में पाणीपागर विचित्र रूप देखा मिलूँ गोटे पटे उत्तर भारत शीत विदाय नेउथबेले अन्यपटे दक्षिण भारत में वर्षार सतर्क सूचना जारी कर तेज विशेषकर भारत महासागर में सृष्टि होता शक्तिशाली घूर्णिझड़ होरासियो एवं पाणीपाग वैज्ञानिक चिंता बढ़ाई भारत महासागर सृष्टि यह झड़ प्राय 260 किलोमीटर बेगर गति करुच्ची जदिव यह भारतीय स्थलभाग छुईबार संभावना कम तथापि यार परोक्ष प्रभाव समग्र उपमहादेश में अनुभूत होर प्रभाव आंध्रप्रदेश तेलंगाना और केरल में प्रबल पवन सहित वर्षा होगा नहीं पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करुच्ची पंजाब हरियाणा में सकाळ समय कुहुड़ी देखा सुधा दिन में प्रचंड सूर्यकिरण रहीपरि राजस्थान और मध्यप्रदेश में पाग सुखला आगामी 3 दिन मध्य उत्तर पश्चिम भारत में तापमात्रा 5 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाई शीत संपूर्ण विदाय नेबार संकेत देउछि।